नमस्कार साथियों। जब कभी आप बाइक खरीदें तो उसके जो स्थिति है उसको सही तरीके से चेक कर लें। जब आप नई बाइक खरीदते हैं तो एजेंसी में आप बाइक का पूरी तरीके से परीक्षण करने के उपरांत ही खरीदें। यदि ऐसा होता है कि कभी बाइक खरीदने के पश्चात 2-4 दिन या महीने भर के बाद यदि गाड़ी में कोई दोष हो जाता है, कोई कमियां आ जाती हैं, तो आप उसको रिप्लेस करवा सकते हैं, कंपनी को रिटर्न कर सकते हैं और उसके बदले नई बाइक खरीद सकते हैं। यदि कंपनी के द्वारा नई बाइक नहीं दी जाती तो आप इसके लिए केस कर सकते हैं और उपभोक्ता फोरम में मामला दर्ज कर सकते हैं। ऐसा ही मसला है कि होंडा मोटरसाइकिल एंड स्कूटर कंपनी से एक ग्राहक बाइक खरीदता है और बाइक की कीमत जो 81,000 समथिंग रुपये होता है, और उस बाइक को खरीदने के पश्चात उसके 10 दिन के बाद ही उस बाइक में खराबी आ जाती है। इंजन से ऑयल का लीक होने लगता है। इसकी शिकायत जो ग्राहक है वह डीलर के पास करता है और डीलर को कहता है कि इस गाड़ी के इंजन से ऑयल निकलने लगा। उसे कुछ डीलर के द्वारा उसे ठीक करवा दिया जाता है। ठीक करवाने के पश्चात भी पुनः उस बाइक के इंजन से ऑयल निकलने लगता है, तो वह पुनः उस बात को शिकायत करता है और कहता है कि इस बाइक को आप वापस ले लीजिए और मुझे नई बाइक दे दीजिए। इस पर डीलर के द्वारा मना कर दिया जाता है। तब जाकर ग्राहक उपभोक्ता आयोग के समक्ष एक दावा प्रस्तुत करता है और इसकी गाड़ी की जो गुणवत्ता है उसको चैलेंज करता है, जिस पर आयोग तमाम ग्राहक की बातों को सुनकर दस्तावेजों का अवलोकन करने के पश्चात और डीलर के जवाब वगैरह को देखने के पश्चात यह पाते हैं कि बाइक में जो है वह निर्माण की दोष है। निर्माण जब हुआ था उसमें इस प्रकार की दोष पाई गई है। ऐसी स्थिति में जो ग्राहक है, ग्राहक को नई बाइक देने को कहा और नई बाइक की जो कीमत है उसमें आयोग पूरा निष्कर्ष निकालते हुए बताते हैं और उन्होंने 81,826 रुपये वाहन की कीमत और इसी प्रकार से जो उनको मानसिक पीड़ा और कठिनाइयों का जो सामना करना पड़ा ग्राहक को, उसके लिए 25,000 रुपये तथा मुकदमेबाजी जो की गई उसके लिए 10,000 रुपये की जो मुआवजा देने का आदेश पारित किया। कहने का तात्पर्य है दोस्तों, यदि आपके पास ऐसी कोई बाइक खरीदते हैं और उसमें कोई निर्माण दोष हो जाता है तो आप उसे तत्काल डीलर को बताएं, सूचना दें, और यदि उनके द्वारा वाहन को रिटर्न नहीं किया जाता और नई बाइक नहीं दी जाती तो आप इसके लिए उपभोक्ता फोरम में मामला दर्ज कर सकते हैं और अपना एक राहत प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।